ये तस्वीर आपने देखी, ये वीडियो आपने देखा या यूं कहूं सुना, इस वीडियो से आती आवाजें किसी भी व्यक्ति का कलेजा चीर देने के लिए काफी है। पक्षियों के रोने की आवाज ठीक उसी तरह आ रही है जैसे आशियाना तोड़े जाने पर कोई इंसान रोता हो। ये आवाजें उन मूक प्राणियों की हैं जिनकी पीड़ा इंसान अपने विकास की अंधी दौड़ में भूल चुका है, या कहें कि ना ही देखता है और ना ही सुनता है। हैरानी की बात यह है कि इन जानवरों का दर्द, उनकी आवाज न